टीवी इंडॉस्री की सबसे खुबसूरत जोडियों में नाम आता है मुहिस सहेगल अरसनाय रानी की जोडिका जिनकी श्वाधी 25 जनवरी साल 2016 को मुंबई में हुई जिन्होंने एक दूसरे से श्वाधी कर अपने सबन को एक अलग ही दुनिया बसाए जो एक दूसरे के दिल के बेहत करीब है जिनके बीच बेहत प्यार बखुब हमें देखने को मिलता है लेकिन दोस्तों कि आप जाते हैं कि अभिनीता मुहिस सहेगल और सनाय रानी ने अपने प्यार की एक अलग ही दुनिया बसाने के लिए मुंबई के जुहुई शेहर में अपनी डे कारीशान घर खरीता है जिसे बेहत खुबसूरत तरीके से बनवाया गया जिसके कीमत लाग होकर उडोकी है इसलिए आज की हमारे इस वीजियो में हम आपको इनके घर के बारे में बताने वाले हैं तो अगर आप भी जानना चाहते हैं इनके घर से जोड़ी बातों के बारे में तो आप बने रही है हमारे साथ अस वीजियो के आन तक लेकिन उससे पहले आप इस प्यारी सी जोड़ी के लिए हमारे वीजियो को लाइक करना ना भूले टीवे इंडास्री की सबसे खुबसूरत जोड़ी है सनाय रानी और मोहित सहकल की जो एक पॉफिक कपल है लेकिन अगर बात करें इनके लक्शुरी हाउस के बारे में तो आपको बता दे कि इनके इस खुबसूरत घर को लाइट गोल्डन कलर किया गया है जिसमें डाक ब्राउन कलर की आउट लाइन काफी खुबसूरत लगती है जैसे कि आप इन तस्वीरों में साफ साफ देख सकते हैं इसके लावा घर में प्रोवाइट कराये गए फनीचर का कलर भी घर के कलरिंग के अकॉर्डिंग डाक ब्राउन कलर दिया गया है जो इस लक्षुरिस हाउस की खुबसूरती में चार जान लगाता है इसके लावा इनके इस खुबसूरत आलिशवान घर में सनाय रानी और उनके पती मुहिस सहगल की हर जरुरत की चीज़े प्रोवाइल करवाई गई है इस खुबसूरत कपल के अकॉर्डिंग ही इस घर को डिजाइन करवाया गया जिसमें आपको हर उस तरह की चीज़े देखने को मिलेगी जो एक आलिशवान घर को बिलकुल पॉफेक्ट बनाता है साथ ही साथ इस आलिशवान घर में सुंदर बालकने भी प्रोवाइड कर आए गई जहां ये दोनों का पल अपने करीबियों के साथ टाइम स्पेंड करते नजर आते हैं और इस घर का इंटीरियर डिजाइन तो दीखने ही लायक है वह इनके घर का आउटलुक भी बेहतला जवाब है जिसे शाइनिंग वाइड कलर दिया गया है जो दिखने में किसी सपनों के दुनिया से कम नहीं है तो दोस्तों आपको कैसा लगा अभी नेत्री सनायरानी और मोहिस सहगल के इस नए और आलिशवान घर को देख कर आप हमें कमेंट बाक्स में कमेंट करकर जरूर बताएं और साथी टीवी इंडास्टिय से जुड़ी ऐसी और मज़दार खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सबस्क्राइब करना ना भूले